Assalamu alaikum. I welcome you all with the new video, and today in this video we will study about the most repeated MCQs of PMA 146, 147 and 148 long course. Let's take a start, and before starting make sure that you have subscribed my YouTube channel Park Education. Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most beneficent and merciful. Let's take a start. Hope you have subscribed my YouTube channel, Park Education. तो आज का पहला क्वेश्चन है, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज हेल्ड इन 1931 एंड वेयर इट वॉज हेल्ड इन लंदन. Islam was introduced in India by the Arabs. The Indian National Congress was founded by A.O. Hume. Rainiest place is Mari. Okay. Smallest city is Jhelum. Largest island of Pakistan, that is Manora. Rainiest city is Rawalpindi. First medical college was Nishtar Medical College. Smallest dam is Warsak Dam. Largest mountain range is Karakoram Range. First to receive Nishan-e-Haider is, Nishan-e-Haider सबसे पहले किसको मिला था? मोहम्मद सरवर शहीद. ये MCQs बहुत ज़्यादा दफ़ा है. ओके, किसको मिला था फर्स्ट Nishan-e-Haider? मोहम्मद सरवर शहीद. First private airline of Pakistan, that is Hajwari. प्राइवेट एयरलाइन ऑफ पाकिस्तान कौन सी है? हजवारी. पाकिस्तान सेकंड लार्जेस्ट सिटी इज लाहौर. अब्दुल रशीद वाज द फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान. हु वाज द फर्स्ट फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान? जफरुल्लाह. ओके, व्हाट इज द आंसर? जफरुल्ला. डैश इज द लार्जेस्ट मैन मेक लेक इन पाकिस्तान, दैट इज खिंजर लेक. बिगेस्ट लेक ऑफ पाकिस्तान, दैट इज मंचर लेक. ट्रिच मीर इज द हाइएस्ट पीक ऑफ हिंदू कश. ओके, ट्रिच मीर इज द हाइएस्ट पीक ऑफ हिंदू कश. लार्जेस्ट कोल माइन इज इन क्वेटा. ओके, लार्जेस्ट कोल माइन इज इन क्वेटा. इन पाकिस्तान फर्स्ट वोमेन बैंक वॉज मेड इन 1989. ओके, किसकी बात हो रही है? फर्स्ट वोमेन बैंक की. कब बना था? 1989. पाकिस्तान फर्स्ट जियो साइंटिस्ट साइंटिफिक लेबॉरटरी इन फंक्शनिंग इज इन इस्लामाबाद. ओके, कहाँ पे है? इस्लामाबाद में. द हाइएस्ट पार्ट ऑफ खैबर पास इज लंदही कोटाल. ओके, लंदही कोटाल. द फर्स्ट एटॉमिक पावर स्टेशन ऑफ पाकिस्तान वॉज इंस्टॉल्ड इन कराची. द फर्स्ट प्रेजिडेंट ऑफ अमेरिका हु मेड एन ऑफिशियल विजिट टू पाकिस्तान वॉज डिवेट दी आन हिन होवर. ओके, लार्जेस्ट एयरपोर्ट इज कैद आजम इंटरनेशनल एयरपोर्ट. ये तो आप सबको पता भी होगा और पता होना भी चाहिए. ओके, लार्जेस्ट कैनाल इज लॉर्ड बैराज कैनाल. लार्जेस्ट डैम, दैट इज तरबेला डैम.
largest desert, that is third desert, largest district, Khuzdar, that is in Balochistan, Khuzdar. Largest industrial unit is in Pakistan, that is steel mill. Largest industry is textile. Textile ki industry sabse largest hai, okay? Largest island, that is Manora, and where it is situated, it is in Karachi. Largest jungle, Changamanga. Largest lake, artificial, is Finger. Ek artificial hoti hai, theek hai, aur dusri kya hoti hai? Natural. Largest lake, natural, that is Mancher Lake. Largest library, Punjab Public Library. Okay, largest library kaun si hai? Punjab Public Library. Largest mine, salt mines of Hevra. Okay. Largest motorway, that is in Lahore and Islamabad. Matlab ke Lahore se Islamabad ke darmiyan mein motorway aata hai, wo sabse largest motorway hai Pakistan ka. Okay. Largest museum, that is National Museum, and where it is situated, it is in Karachi. Largest circulated Urdu newspaper, that is Jung. English, okay, it is in English. Largest nuclear reactor is Khan Up, Karachi. Largest oil field is Dhurnal oil field. Largest park, that is Ayub National Park, and it is situated in Rawalpindi. Largest radio station, that is in Islamabad. Largest university, Punjab University, it is situated in Lahore. Largest railway platform is Rohi. Okay, largest railway platform is Rohi. Longest railway track, that is Karachi to Landi Kotal. Longest railway track kaun sa hai? Karachi aur Landi Kotal ke darmiyan ka. Okay. Longest road, that is Karachi to Peshawar. First TV station in Pakistan started at Lahore. Longest coast is of Balochistan, that is 771 kilometers. In the composition of the earth, aluminium is 8.1%. The deepest part of the ocean is Mariana Trench. Okay, it is also an important question that the deepest part of the ocean is Mariana Trench. After Australia, which of the following is smallest continent? That is Europe. The deepest place in the Indian Ocean is Sunda Trench. The highest waterfall of the world is Angel. The areas around the north and the south poles within the polar circles is called the frigid zone. Kya kehte hain usko? The frigid zone. Death Valley in California, USA is called because of one of the hottest place in the world. Duniya mein sabse garam jagah hoti hai, isliye use kya kehte hain? Death Valley. Where it is situated? It is in California, USA. Identify the largest ocean, that is Pacific Ocean. Aapko sare oceans ka pata hona chahiye ki kaun sa ocean largest hai, kaun sa ocean second largest hai, third largest hai, second, matlab ke panch ocean hai, aapko panch ke panch ocean ke bare mein pata hona chahiye ki smallest ocean kaun sa hai, largest ocean kaun sa hai, second largest kaun sa hai. Theek hai, is tarah ye sab cheeze aapko pata honi chahiye.
तो अभी क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द लार्जेस्ट ओशन दैट इज पैसिफिक ओशन एंड व्हाट इज द स्मॉलेस्ट ओशन दैट इज अटलांटिक ओशन. मेडिटेरेनियन सी इज कनेक्टेड टू द अटलांटिक ओशन बाय द स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर. कैरिबियन सी इज लिंक्ड विद द पैसिफिक ओशन बाय द पनामा कनाल. सी ऑफ जापान इज फेमस फॉर फिशिंग एरिया. रेड सी इज बिटवीन अरेबिया एंड अफ्रीका. अलेक्जेंड्रिया इज अ सी पोर्ट ऑफ इजिप्ट. बेरिंग स्ट्रेट सेपरेट्स एशिया फ्रॉम अमेरिका. द लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज इन द वर्ल्ड इज एंड्स. साइप्रस इज एन आइलैंड इन द मेडिटेरेनियन सी. विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री शेयर्स द वाटर ऑफ कैस्पियन सी. There are three countries that shares the water of Caspian Sea. Number one, Russia. Number two, Iran. Number three, Azerbaijan. तो वहाँ पे option होगा Russia, Iran, Azerbaijan, all of the above. आपने कौन सा क्लिक करना है? Option D, that is all of the above. Palk Strait separates India from श्रीलंका. डिक्सन इज द सी पोर्ट ऑफ मलेशिया. लेक सुपीरियर इज द वर्ल्ड लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक. सीटल इज अ सी पोर्ट ऑफ यूएसए. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स सेपरेट्स Italy from Sicily, that is Messina. Identify the world's largest river with the length of 6,521 kilometers, that is River Nile, जिसे हम क्या कहते हैं दरियाए नील. Which one is the longest river, that is River Sutlej. Which of the following is the smallest sea? That is Sea of Marmara. Okay. Which of the following river is located in Iraq? That is Oxus. Okay. Oxus. In which of the following country Victoria Falls is located? That is Zimbabwe. Which of the following waterfall is located between America? That is Niagara Falls. Identify the world's largest dam. That is Tarbela Dam. In which of the following region New Zealand is situated? That is Oceania. Ocean se lafz nikla hai Oceania. The world largest land frontier is between America and Canada. Valletta is the capital of Malta. It is an also important question. Valletta is the capital of Malta. The United Arab Emirates UAE comprises of Abu Dhabi and Sharjah. Which of the following desert is largest in area? That is the Sahara Desert. It is largest in area. The famous Dost-e-Lut Desert is located in Iran. Nanga Parbat is the famous mountain peak of Himalayas range. Kasre Mant
सितारा इज एन ऑफिशियल रेजिडेंस ऑफ किंग ऑफ सऊदीया अरेबिया. व्हाई ब्लैक सी इज सो कॉल्ड? बिकॉज द डेंस फॉग दैट प्रिवेल्स देयर इन विंटर, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड ब्लैक सी. विच ऑफ द कंट्री इज लार्जेस्ट बाय एरिया, दैट इज कैनेडा, इट इज लार्जेस्ट बाय एरिया. Which of the country is peninsula, that is Saudi Arabia, it is an peninsula country. Which of the following is largest by population, which of the country is largest by population, that is China is largest country by population. यहाँ पे population की बात हो रही है, not area, okay. एरिया वाइज कौन सी लार्जेस्ट थी? कैनेडा. और पॉपुलेशन वाइज चाइना. विच पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इज कॉल्ड सिटी ऑफ एंजल्स, दैट इज बैंकॉक. एंड सिटी ऑफ फ्लावर्स किसको कहा जाता है? पिशावर को. सिटी ऑफ एंजल्स बैंकॉक एंड सिटी ऑफ फ्लावर्स पिशावर. The world largest fish catching country is China. World largest railroad tunnel Shinkansen is located in Japan. Which country is called land of milk and honey, that is Lebanon. Which part of the world is called playground of Europe, that is Switzerland. Which part of world is called land of midnight sun, it is also an important question, okay. Which part of the world is called land of midnight sun, that is Norway. What is Big Ben, that is a clock placed on the British Parliament. Which of the following is the Baltic state, that is Estonia. Which of the country is landlocked, that is Vietnam. Identify the biggest island, that is Greenland, okay. Which one is the biggest island, that is Greenland. Old name of Supreme Court is, what is the old name of Supreme Court? Federal Court, okay. Next question. How many persons received Nishane Haider? Nishane Haider kitne logo ko mila tha? 10 people. 10 people received Nishane Haider, okay. Moving towards next question. Jhatpat is the old name of Dera Allah Yar. ओके, झटपट इज द ओल्ड नेम ऑफ डेरा अल्लाह यार. देयर आर डैश रिवर्स इन बलूचिस्तान, देयर आर 7 rivers इन बलूचिस्तान, ओके. दिस इज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. मास्टर तवक्कल वॉज द पोएट ऑफ बलोची, ओके, बलोची का था पोएट. खानपुर डैम इज नियर हरिपुर, ओके, खानपुर डैम इज नियर हरिपुर. स्कर्दू इज आल्सो कॉल्ड लिटिल तिब्बत, ओके. स्कर्दू को क्या कहते हैं? लिटिल तिब्बत. स्वात बिकेम पार्ट ऑफ पाकिस्तान इन 1969. डेट लिख लें अपने पास, ये रजिस्टर अपने पास रखा करें, और जब मैं वीडियो अपलोड करूं तो ये आप जब वीडियो देख रहे होते हैं तो जो इंपॉर्टेंट डेट्स होती हैं ना वो आप अपने पास रजिस्टर में लिख लें, क्योंकि ये वीडियो में से आपको याद तो नहीं होती, ओके. तो स्वात बिकेम पार्ट ऑफ पाकिस्तान इन 1969. द मोस्ट प्रीशियस जेमस्टोन आर फाउंड इन स्वात, जो अंगूठी के ऊपर पत्थर लगे होते हैं ना इनको कहते हैं जेमस्टोन. ये कहाँ पर पाए जाते हैं? स्वात में. गिलगित इज द कैपिटल ऑफ नॉर्दर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान, ओके.
गिलगित इज द कैपिटल ऑफ नॉर्दर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान. नेक्स्ट क्वेश्चन, खुशहाल खान बिलोंग टू इंग्लिश पीरियड. ओके, खुशहाल खान बिलोंग टू इंग्लिश पीरियड. द अल्फाबेट ऑफ पश्तो वाज प्रिपेयर्ड बाय सैफुल्ला. फर्स्ट पोएट ऑफ पश्तो वाज आमिर करार. कौन था? आमिर करार. फर्स्ट पोएट ऑफ पश्तो कौन था? आमिर करार, याद रखिएगा. सैफुल मुलूक इज नियर. सैफुल मुलूक कहाँ पे है? नारान के करीब है. और इसमें एक ऑप्शन आता है, नारान के करीब है, कगान के करीब है. तो कुछ लोग होते हैं वो उसका कगान के करीब समझते हैं, लेकिन सैफुल मुलूक इज नियर वेयर? नारान. ओके, कहाँ पे है? नारान के करीब है सैफुल मुलूक. नेक्स्ट क्वेश्चन, डेरा आदम इज फेमस फॉर. डेरा आदम किस वजह से मशहूर है? गन फैक्ट्री. ओके, डेरा गाजी इज फेमस फॉर गन फैक्ट्री. जूरन लैंड इज बिटवीन पाकिस्तान एंड नो पिशावर एंड अफगानिस्तान. ओके, जूरन लैंड इज बिटवीन पिशावर एंड अफगानिस्तान. पाकिस्तान फॉरेस्ट इंस्टीट्यूशन इज लोकेटेड इन पिशावर. ओके, पाकिस्तान फॉरेस्ट इंस्टीट्यूशन इज लोकेटेड इन पिशावर. बाला हसन फोर्ट वॉज बिल्ड बाय बाबर एट पिशावर. सैदू शरीफ इज अ लेक इन NWFP. सैदू शरीफ लेक कहाँ पे है? NWFP में. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ब्रिटिश टुक पिशावर फ्रॉम. ब्रिटिश ने पिशावर किन से लिया था? सिख. ब्रिटिश ने किन से पिशावर लिया था? ब्रिटिश ने सिख से पिशावर लिया था. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पॉपुलेशन वाइज NWFP स्टैंड्स थर्ड एंड बाय एरिया वाइज इट इज फोर्थ. ओके, लैंड डाउन्स ब्रिज कनेक्ट्स करदू विद रोही. ओके, लैंड डाउन्स ब्रिज कनेक्ट्स करदू विद रोही. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, गुड्डू बैराज वॉज कॉम्प्लीटेड इन 1932. गुड्डू बैराज कब मुकम्मल हुआ था? 1932 में. डेट्स फिर आ गई, अपने पास लिख लें. नेक्स्ट क्वेश्चन, रियल नेम ऑफ कलंदर लाल शहबाज. ओके, रियल नेम ऑफ कलंदर लाल शहबाज इज शेख उस्मान. क्या नाम था? शेख उस्मान. इन 1973 कॉन्स्टिट्यूशन देयर आर डैश आर्टिकल्स. देयर आर 232 आर्टिकल्स. ओके, पाकिस्तान कंप्राइजेस ऑफ डैश ऑफ माउंटेनियस एरिया. कितनी परसेंट है माउंटेनियस एरिया? That is 61%. कहते हैं कि नेशनल असेंबली हैज 342 सीट्स एंड सेनेट हैज 100 सीट्स. दैट इज 14 फॉर ईच प्रोविंस. ओके, ये दोनों आपने मिक्स नहीं करनी इसमें. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोविंशियल असेंबली सीट्स पंजाब कितनी है? 371. और सिंध की कितनी है? 168. इसी तरह NWFP कितनी है? 124. बलूचिस्तान की कितनी है? 65. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम ऑफ उस्ताद बुखारी इज. उस्ताद बुखारी का रियल नेम क्या था? सैयद अहमद शाह. ओके, सैयद अहमद शाह. रियल नेम ऑफ शेख अयाज इज. रियल नेम ऑफ शेख अयाज क्या था? शेख अयाज का असल नाम क्या था? शेख मुबारक.
ओके, ये एक आध क्वेश्चन आ जाते हैं इस तरह का कि व्हाट वाज द रियल नेम ऑफ शेख अयाज, तो क्या लिखेंगे आप? शेख मुबारक। टॉम ऑफ बाबर इज इन काबुल, किधर है? काबुल में। रियल नेम ऑफ नूर जहान इज मेहरुन्निसा, नूर जहान कौन थी पता है किसी को? नूर जहान नेशनल सिंगर है पाकिस्तान की, ओके, और इसका असल नाम क्या था? मेहरुन्निसा। नादरा वाज सेट अप इन 16th of February 2000, ओके 2000। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोलॉजी कराची, दैट इज 1982 को ये तमीर हुई थी, ओके 1982 को। टॉम ऑफ हमयून इज इन दिल्ली, स्पेलिंग गलत लिख दी है मैंने, ये क्या लफ्ज है? दिल्ली। टॉम ऑफ हमयून इज इन दिल्ली। टॉम ऑफ जहांगीर इज इन, जहांगीर का कहाँ पे है? लाहौर में। नेशनल असेंबली हैज़ 60 वोमेन सीट्स, वोमेन्स की कितनी होती है नेशनल असेंबली में? 60। नेशनल एंथम वाज रिटन इन, नेशनल कौमी तराना कब लिखा गया था? 1954 में, 1954। रहमत अली वाज बॉर्न इन 1893, ये कौन से रहमत अली हैं? चौधरी रहमत अली की बात हो रही है, ओके 1893, लिख लें अपने पास ये डेट। हड़प्पा इज इन, हड़प्पा कहाँ पे है? साहिवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, बम्बोर इज इन ठट्टा, बम्बोर कहाँ पे है? ठट्टा में है। इंडिया फ्रेम्ड इट्स कॉन्स्टिट्यूशन इन 1950, नोट इट। चेलिस्तान डेजर्ट इज इन बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट। टॉम ऑफ बाबा फरीद इज इन पाक पतन, ओके टॉम ऑफ बाबा फरीद कहाँ पे है? पाक पतन में। अब टॉम ऑफ सचल इज इन रानीपुर, टॉम ऑफ सचल इज इन रानीपुर। नांगा पर्वत इज सिचुएटेड इन हिमालयन, कहाँ पे? हिमालयन, ओके। टोटल एरेबल लैंड ऑफ पाकिस्तान इज 27%, ओके कितना परसेंट है? 27%। लेंथ ऑफ इंडस रिवर इज 2900 किलोमीटर, इंडस रिवर की कितनी लेंथ है? 2900 किलोमीटर। स्पार ग्लेशियर इज लोकेटेड इन हुंजा, स्पार ग्लेशियर कहाँ पे मौजूद है? हुंजा में मौजूद है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, द फेमस उमर कोट वॉज बिल्ड इन 1746, डेट आ गई है अपने पास, फिर नोट कर लें इसको। मीनिंग ऑफ क्वेटा, क्वेटा क्या मतलब है? फोर्ट। और इसी तरह मीनिंग ऑफ पिशावर क्या है? फ्लॉर्स, ओके क्वेटा क्या मतलब है? फोर्ट। गोमल रिवर इज इन NWFB, The total length of coastal line of Pakistan is 1046. Okay, कितनी है? 1046. Ceasefire line came into existence in 1949. कब आई थी ceasefire? 1949 में. Pakistan can be divided into dash natural. कितने reasons? पाकिस्तान कैन बी डिवाइडेड इन टू हाउ मेनी नेचुरल रीजन्स, दैट इज सिक्स।
पाकिस्तान कैन बी डिवाइडेड इंटू सिक्स नेचुरल रीजन्स. ओके हाइट ऑफ के टू इज, के टू की हाइट कितनी है? 8611 मीटर. ये तकरीबन ज़्यादातर क्वेश्चन आता भी है और आपको भी आता होगा कि हाइट ऑफ के टू कितनी है. 8611 मीटर, 8611 मीटर्स. द कोल्डेस्ट प्लेस इन पाकिस्तान इज, पाकिस्तान की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? स्कर्दू. ओके स्कर्दू इज द कोल्डेस्ट प्लेस इन पाकिस्तान. मोस्ट ऑफ द होस्टरी इंडस्ट्री इज लोकेटेड इन कराची. कहाँ पे मौजूद है? कराची में. वीट इज द मेजर क्रॉप ऑफ, ओके कहाँ का है? पाकिस्तान. वीट इज द मेजर क्रॉप ऑफ पाकिस्तान. कोतली इज द सिटी ऑफ, कोतली कहाँ की सिटी है? आज़ाद कश्मीर की सिटी है. कोतली इज द सिटी ऑफ आज़ाद कश्मीर. द एस ओ एस विलेज बिल्ट इन फैसलाबाद. एस ओ एस विलेज कहाँ पे बिल्ड हुई थी, कहाँ तामीर हुई थी? फैसलाबाद में. द नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान सेलिब्रेटेड काइट डे इन 2001. ये पहली दफा काइट डे मनाया गया था कब? 2001 में. हु रोट बुक ऑन इस्लामिक हिस्ट्री, इस्लामिक हिस्ट्री में बुक सबसे पहले किसने लिखी थी? मौलाना शिबली ने. हु रोट, मौलाना शिबली रोट बुक ऑन इस्लामिक हिस्ट्री. The first translation of Holy Quran was in Sindhi. पहली किस लैंग्वेज में ट्रांसलेशन हुई थी कुरान पाक की? सिंधी लैंग्वेज में. ओके कतब मीनार इज इन दिल्ली. कतब मीनार कहाँ पे मौजूद है? दिल्ली में मौजूद है, इंडिया. ओके चोलिस्तान डेजर्ट इज इन बहावलपुर. चोलिस्तान डेजर्ट कहाँ पे मौजूद है? बहावलपुर में. हु रोट ससी पूना, ससी पूना किसने लिखी थी? हाशिम शाह ने लिखी थी. हाशिम शाह रोट ससी पूना. लैंड बिटवीन टू रिवर्स इज कॉल्ड दो अबा. ओके लैंड बिटवीन टू रिवर्स को क्या कहा जाता है? दो अबा. शाहजहां कंस्ट्रक्टेड जामा मस्जिद ठट्टा. ओके शाहजहां ने क्या बनाया था? जामा मस्जिद ठट्टा. सिंध रिवर फ्लोज फ्रॉम बोलान रिवर. ओके सिंध रिवर फ्लोज फ्रॉम बोलान रिवर. डैश इज द ओल्डेस्ट कॉन्टोनमेंट ऑफ पाकिस्तान. कौन सी है? ओल्डेस्ट कॉन्टोनमेंट है कोहाट, और ये सबसे बड़ा ISB सिलेक्शन सेंटर भी है. ओके आपको पता होगा कोहाट में ISB आप सबने देनी है. मुस्लिम्स वर इंटरेस्टेड इन द आर्ट ऑफ कैलीग्राफी. ओके मुस्लिम्स वर इंटरेस्टेड इन द आर्ट ऑफ कैलीग्राफी. लेंथ ऑफ ड्यूरेंड लाइन इज 2252 किलोमीटर. लेंथ ऑफ ड्यूरेंड लाइन कितनी है? 2252 किलोमीटर. सिमली लेक इज नियर इस्लामाबाद. सिमली एक लेक का नाम है जो कि कहाँ पे मौजूद है? इस्लामाबाद के करीब है. खानपुर डैम इज नियर इस्लामाबाद. खानपुर डैम कहाँ पे है? इस्लामाबाद के करीब. सुखर बैराज इज कॉम्प्लीटेड इन 1932. ओके 1932 में कंप्लीट हुई थी.
The height of Tarbela Dam is 500 feet. कितने फुट है? 500 फुट. Height, okay, not length. The height of Tarbela, height की बात हो रही है. कितनी थी? 500 फुट. जिना बाग इज ऑर्गेनाइज्ड इन रिवर सिंध. जिना बाग कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था? रिवर सिंध में अभी भी है. ओके, कोत्री बैराज वाज बिल्ट इन 1955. कोटली बैराज कब बना था? 1955 में. डेट आ गई अपने पास, नोट कर लें. अल मरवर्दी वाज बॉर्न इन बसरा. अल मरवर्दी वाज बॉर्न इन बसरा. हमदम सप्लाइज इलेक्ट्रिसिटी टू सिंध. हमदम सप्लाइज इलेक्ट्रिसिटी टू सिंध. द नंबर ऑफ रिवर्स इन प्रोविंस ऑफ सिंध इज 6. देयर आर 6 नंबर ऑफ रिवर्स इन प्रोविंस ऑफ सिंध. टोटल डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ सिंध. सिंध के टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? 29. देयर आर 29 टोटल डिस्ट्रिक्ट्स इन सिंध. रिवर इंडस जॉइंस इंडस रिवर एट अटक. कहाँ पे ज्वाइन करता है? अटक में. लाहौर फोर्ट वॉज बिल्ट इन 1560 में लाहौर फोर्ट बना था. ओके, पिशावर में सिटी ऑफ फ्लावर्स. डैश परसेंट ऑफ गैस वॉज बिल्ट बाय सुई. सुई ने कितनी परसेंट गैस बनाई थी? 43%. ओके, ये सुई गैस की बात हो रही है. अब नेशनल सिंगर कौन है? जाहिरा सी बात है, नेशनल सिंगर ऑफ पाकिस्तान दैट इज नूर जहान. और नूर जहान का रियल नेम क्या था? मैंने अभी पीछे आपको बताया भी है, मेहरुन निसा. ओके, नेशनल सिंगर नूर जहान है और नूर जहान का रियल नेम क्या था? मेहरुन निसा. टेक्सला इज लोकेटेड बिटवीन. टेक्सला कहाँ पे मौजूद है? टेक्सला इज लोकेटेड बिटवीन जेहलम एंड इंडस. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. अटक ऑयल रिफाइनरी इज लोकेटेड इन रावलपिंडी. अटक ऑयल रिफाइनरी कहाँ पे है? रावलपिंडी में है. अयूब पार्क कवर्स एन एरिया ऑफ 2300 acres. ओके, अयूब पार्क कितना एरिया कवर करता है? 2300 acres. खान खेवड़ा इज द मेन सोर्स ऑफ जिप्सम इन पाकिस्तान. खेवड़ा इज द मेन सोर्स ऑफ जिप्सम इन पाकिस्तान. वारसक डैम वॉज बिल्ट इन 1960. वारसक डैम कब बना था? 1960 में. ये डैम्स की भी डेट्स वगैरह और इनकी सब कुछ आपने तैयारी करके जानी है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. रावल डैम वॉज बिल्ट इन 1965. रावल डैम कब बना था? 1965 में. डॉटर्स ऑफ होली प्रॉफिट. होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी डॉटर्स थी? 4 डॉटर्स थी, 4 बेटियां थी उनकी. पीरपुर रिपोर्ट. पीरपुर एक रिपोर्ट थी जो आई थी. पीरपुर रिपोर्ट कब आई थी? 1938 में आई थी. ये वाला क्वेश्चन एक दफ़ा आया था. इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. अंसार मीनिंग. अंसार के मीनिंग होते हैं हेल्पर. फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट नूरुल अमीन. फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट कौन था? नूरुल अमीन. पाक अफगान बॉर्डर कॉल्ड ड्यूरेंट लाइन. पाक अफगान बॉर्डर को क्या कहते हैं? ड्यूरेंट लाइन. ओके, पाकिस्तान ज्वाइंट यूएनओ 1947
30 सितंबर, अगर डेट आ जाए तो आपने 30 सितंबर लिखनी है, अगर ईयर आ जाए आपने 1947 लिखनी है, ठीक है? दोनों याद कर लें आप। नंबर्स ऑफ रिवर्स इन बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में कितने रिवर्स हैं? 7 रिवर्स हैं, ओके। लार्जेस्ट लेक ऑफ वर्ल्ड, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है लार्जेस्ट लेक ऑफ वर्ल्ड, वर्ल्ड मीन दुनिया की सबसे बड़ी लेक कौन सी है, तो दुनिया की सबसे बड़ी लेक कैस्पियन लेक है। अबू जहल वाज किल्ड इन गजवाए बदर, इंडिया बिकम न्यूक्लियर पावर इन 1974। शिमला कॉन्फ्रेंस, शिमला कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? 1945, 1945 में हुई थी। विच प्रॉफिट बिल्ड खाना काबा? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। विच सिटी इज नोन एज सेवन हिल्स? रोम, इटली का एक शहर है रोम। गोल्ड फॉर 7 तोला। मोस्ट डिवेलप्ड कॉन्टिनेंट ऑफ वर्ल्ड दैट इज यूरोप। लार्जेस्ट आइडल इन काबा? हुबल। लार्जेस्ट डैम कौन सा है? तरबेला डैम। हाईएस्ट डैम कौन सा है? मंगला डैम। और स्मॉलेस्ट डैम कौन सा है? वासक डैम। ये आपने मिक्स नहीं करने, अच्छी तरह याद करके जाना है, ओके। पाकिस्तान पास्ट इट्स फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन इन 1956। फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मार्शल लॉ? जनरल अयूब खान, जनरल अयूब खान, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, लैंड ऑफ मिडनाइट नॉर्वे। कोरोना रिपोर्टेड इन 2019, और अगर आ जाए ये कोरोना कहाँ से आया था? चाइना के शहर वुहान से आया था। ECO stands for Economic Cooperation Organization, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान की सेपरेशन कब हुई थी? 16 दिसंबर 1971। कब हुई थी? 16 दिसंबर 1971। ओल्ड सिटी ऑफ पाकिस्तान, मुल्तान। लार्जेस्ट रिवर ऑफ वर्ल्ड, रिवर नील, सबसे बड़ा रिवर दुनिया का कौन सा है? रिवर नील। अगर आ जाए लार्जेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान तो आपने रिवर नील नहीं लिखना, रिवर नील कौन सा है? लार्जेस्ट रिवर ऑफ वर्ल्ड, दुनिया का बड़ा है सबसे, ठीक है। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ गोल्ड दैट इज मैक्सिको। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोटल स्टेट्स ऑफ USA 50। कैपिटल ऑफ मैक्सिको, मैक्सिको सिटी। बिगेस्ट फोर्ट ऑफ पाकिस्तान दैट इज रानीकोट। कैपिटल ऑफ जॉर्डन, अमान। फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ USA जॉर्ज वाशिंगटन। कैपिटल ऑफ जम्बिया, जम्बिया का कैपिटल क्या है? लुसाका। व्हाट इज द कैपिटल ऑफ जम्बिया? लुसाका। हेडक्वार्टर ऑफ ओपेक, हेडक्वार्टर ऑफ ओपेक किधर है? वीना में, VIENA, डेट इज वीना, ओके। हेडक्वार्टर ऑफ नेटो, और नेटो किधर है? ब्रुसेल्स में, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कैपिटल ऑफ नाइजीरिया, नाइजीरिया कैपिटल कौन सा है? अबूजा, अबूजा, ओके। थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज हेल्ड इन 1932। कायरो इज लार्जेस्ट सिटी ऑफ इजिप्ट, ओके, इजिप्ट की लार्जेस्ट सिटी है। बलूचिस्तान का डिप्टी स्पीकर कौन है? हु इज द डिप्टी स्पीकर ऑफ बलूचिस्तान? सरदार बाबर मूसा खान, ओके। ये वाला क्वेश्चन आता होता है हमेशा, हु इज द डिप्टी स्पीकर ऑफ बलूचिस्तान? डेट इज सरदार बाबर मूसा खान, ओके। ये नाम आपने लाजमी याद रखने। रशिया इज सिचुएटेड इन विच कॉन्टिनेंट? रशिया कौन से कॉन्टिनेंट में सिचुएटेड है? रशिया इज सिचुएटेड इन एशिया एंड यूरोप, ओके। फर्स्ट प्रेसिडेंट, तो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? सिकंदर मिर्ज़ा था। ये तो तकरीबन 90% बच्चों को पता भी होगा, अगर नहीं भी पता तो ये आपने याद कर लेने, जहन में ये बात बिठा लें, ओके। फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली दैट इज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। When India cut off Pakistan water supply?
अप्रैल 1948 जी, डेट्स वगैरह भी होती हैं ये भी आपने याद कर लेनी है। एक रफ रजिस्टर ले लें, उस पर सारा एक पाकिस्तान स्टडीज़ के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ना, स्पेशली जो डेट्स वगैरह हैं, तो ये सारी डेट्स का आप एक टेबल बना लें, उस टेबल पर सारी डेट्स आगे पीछे लिख लें आप। ओके, लास्ट गजवा ऑफ होली प्रॉफिट दैट इज़ गजवा तबूक, इस्लामिक क्वेश्चन भी आते हैं वो भी आपने अच्छी तरह पढ़ लेने। कैपिटल ऑफ अल्बानिया, अल्बानिया का कैपिटल कौन सा है? तिराना। ओके, व्हाट इज द वर्ड? तिराना। राइटर ऑफ लॉयल मुहम्मदियंस दैट इज सर सैयद अहमद खान, और ये कब उसने उन्होंने लिखी थी? 1860 में, 1860 में। ओके, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉर्ड्स, कॉर्ड्स का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन था? दैट इज ब्राज़ील। टोटल डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ सिंध दे आर 30, सिंध के कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? 30। ओके, विच कंट्री हैज लार्जेस्ट बॉर्डर विद पाकिस्तान, पाकिस्तान का सबसे बड़ा बॉर्डर किसके साथ है? कोई लड़के इसका जवाब बताते हैं, चाइना। वो चाइना के साथ नहीं, सबसे बड़ा बॉर्डर इंडिया के साथ है। ओके, ये आपने याद रखना है, चाइना इज नॉट द राइट आंसर, इंडिया इज द राइट आंसर। ओके, कैपिटल ऑफ यमन, यमन का कैपिटल क्या है? सना। रिलेशन ऑफ हजरत इस्माइल एंड हजरत इसहाक, ब्रदर थे, भाई थे दोनों आपस में। व्हेन डिड पाकिस्तान बिकम अ रिपब्लिक दैट इज 23rd मार्च 1956। शॉर्टेस्ट सूरा, ये तो आप सबको पता है, शॉर्टेस्ट सूरा कौन सी है? सूरा कौसर है। फर्स्ट बैटल ऑफ इस्लाम, पहली जंग इस्लाम की कौन सी थी? पहली जंग जंगे बदर थी, दैट इज बदर इज द राइट आंसर। किटर वॉज अ पोलिटिशियन ऑफ विच कंट्री? जर्मनी, जर्मनी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हजरत अली बिलोंग्स टू विच ट्राइब? दैट इज कुरैश। हजरत अली बिलोंग्स टू विच ट्राइब? कुरैश बनू हाशिम। हु वॉज प्रेजिडेंट एट द टाइम ऑफ 1956 कॉन्स्टिट्यूशन? सिकंदर मिर्जा, सिकंदर मिर्जा वॉज द प्रेजिडेंट एट द टाइम ऑफ 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। ओके, फर्स्ट ओलंपिक हेल्ड इन ग्रीस? लेंथ ऑफ कराकोरम हाईवे 1300 किलोमीटर्स। 2 + 2 × 2 = 6। हाउ मैनी मेम्बर्स ऑफ ईच प्रोविंस इन ईस्ट सेनेट? 104। बिगेस्ट एयरपोर्ट ऑफ वर्ल्ड, दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है? दैट इज किंग फहद अली, किंग फहद एयरपोर्ट। इसका एक और भी क्वेश्चन बनता है कि बिगेस्ट एयरपोर्ट ऑफ पाकिस्तान, यहाँ पे पूछा गया वर्ल्ड का कौन सा है? वर्ल्ड का किंग फहद एयरपोर्ट है, लेकिन व्हाट इज द बिगेस्ट एयरपोर्ट ऑफ पाकिस्तान? तो वो है बेनजीर एयरपोर्ट। ओके, होप यू अंडरस्टूड। मूविंग टूवर्ड नेक्स्ट क्वेश्चन, टोटल गजवात, तो टोटल गजवात कितनी थी? 27। ये सब कुछ मैं तकरीबन पिछली वीडियो में, एक आध वीडियो मैंने बनाई थी उसमें ये चीज़ें मैंने आपको बताई थी, तो ये दोबारा क्वेश्चन आ गया, टोटल गजवात कितनी है? 27। बिगेस्ट फोर्ट ऑफ पाकिस्तान दैट इज रानी कोट। हजरत मरियम सन, हजरत मरियम के बेटे का क्या नाम था? हजरत ईसा। हाउ मैनी कंट्रीज इन सार्स? 8, देर आर 8 कंट्रीज इन सार्स। कैपिटल ऑफ जॉर्डन दैट इज अमान। फर्स्ट प्रेजिडेंट ऑफ USA जॉर्ज वाशिंगटन, फर्स्ट प्रेजिडेंट ऑफ USA कौन था? जॉर्ज वाशिंगटन। कैपिटल ऑफ जम्बिया लुसाका, कैपिटल ऑफ जम्बिया क्या है? लुसाका। ये वाला क्वेश्चन भी आता है, दैट इज इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। हेडक्वार्टर ऑफ OPEC कहाँ पे है? वीना में। हेडक्वार्टर ऑफ नेटो लिखना था, मैं नाटा लिखती है। हेडक्वार्टर ऑफ नेटो ब्रुसेल्स। कैपिटल ऑफ नाइजीरिया अबूजा, कैपिटल ऑफ नाइजीरिया कहाँ पे है? अबूजा, मतलब कैपिटल ऑफ नाइजीरिया क्या क्या कहते हैं, कैपिटल ऑफ नाइजीरिया क्या है? अबूजा। थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज हेल्ड इन 1932
थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? 1932 में, तीसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस। ये वाला क्वेश्चन भी आता होता है कभी कभी। कायरो इज लार्जेस्ट सिटी ऑफ इजिप्ट, कायरो लार्जेस्ट सिटी थी इजिप्ट की। आई एम डैश द रेलवे स्टेशन, आई एम एट द रेलवे स्टेशन, यहाँ पे एट लगते हैं। ओके, रशिया वॉज सिचुएटेड इन विच कॉन्टिनेंट, एशिया एंड यूरोप। कैपिटल ऑफ उज़्बेकिस्तान, ताशकंद। इसराइल इज द टाइटल ऑफ याकूब अलैहिस्सलाम। IMF stands for International Monetary Fund. Capital of Spain is Madrid. Capital of Spain क्या है? Madrid. President of France, Emmanuel Macron. गजवा ओहद में कितने मुसलमान शहीद हुए? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गजवा ओहद में कितने मुसलमान शहीद हुए थे? 70। इसमें मुसलमानों की वो पूछी गई है, ठीक है, जो शहीद हुए थे मुसलमान। अब इसी तरह अगला क्वेश्चन है, गजवा बदर में कितने सहाबी शहीद हुए? यहाँ पे सहाबी का पूछा गया है, 14 सहाबी शहीद हुए थे। योम कश्मीर कब मनाया जाता है? 5 फरवरी को। चगी हिल्स आर सिचुएटेड इन, चगी हिल कहाँ पे मौजूद हैं? बलोचिस्तान में। जबीउल्लाह इज द टाइटल ऑफ, जबीउल्लाह किसका टाइटल है? जबीउल्लाह इज द टाइटल ऑफ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। इस्लामिक क्वेश्चंस भी बहुत आते होते हैं, आप सब ने इस्लामिक क्वेश्चंस भी जितने भी हैं ना, आप एक रफ रजिस्टर लें, उस पे इस्लामिक क्वेश्चंस अलग कर लें, सारे पाक स्टडी क्वेश्चन अलग कर लें, इंग्लिश के क्वेश्चन अलग कर लें। ये तीन ऐसे हैं कि पाक स्टडी और इस्लामिक स्टडी से बहुत सारे आपके क्वेश्चन आ जाते हैं अकेडमिक में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, लार्जेस्ट सीमेंट प्लांट कहाँ पे है? नियर लुकी मरवत, और इसका नाम क्या है? लकी, ठीक है। लार्जेस्ट सीमेंट प्लांट का नाम है लकी, और ये मौजूद कहाँ पे है? नियर लुकी मरवत। ओके, लार्जेस्ट रोड इज शहर रिश, क्या है? लार्जेस्ट रोड शाराए पाकिस्तान है लार्जेस्ट रोड। शॉर्टेस्ट रिवर इज रिवर रावी, स्मॉलेस्ट रिवर इज रिवर रावी। ओहो, ये मुझसे गलत हो गया है, ये आपने कंफर्म कर लेना है। ओके, अगर किसी को पता है तो वो कमेंट में बता दे, ये मुझसे एक दफ़ा डबल क्लिक हो गए। स्मॉलेस्ट डिवीजन इज कराची, स्मॉलेस्ट डिवीजन कौन सी है? कराची इज द स्मॉलेस्ट डिवीजन। और लार्जेस्ट डिवीजन कौन सी है? कल्लात। ओके, लार्जेस्ट डिवीजन कल्लात। अब पूछा जा रहा है कि लार्जेस्ट डिवीजन ऑफ सिंध, दैट इज थरपारकर। ये आपने मिक्स नहीं कर देने सारे क्वेश्चंस। लार्जेस्ट डिवीजन ऑफ सिंध क्या है? थरपारकर। मीनारे पाकिस्तान इज, मीनारे पाकिस्तान कितना फुट है? दैट इज 196 फीट एंड 8 इंचेस हाई। ओके, हाइट कितनी है मीनारे पाकिस्तान की? एक क्वेश्चन आ सकते हैं, 196 फीट एंड 8 इंचेस हाई। पाकिस्तान हैज इट्स लॉन्गेस्ट बाउंड्री विद अफगानिस्तान, पाकिस्तान की सबसे बड़ी बाउंड्री किसके साथ है? अफगानिस्तान के साथ है। आजकल तो वैसे भी अफगानिस्तान के हालात ठीक नहीं है। स्मॉलेस्ट सिविल अवार्ड इज, दैट इज तमगाए खिदमत। स्मॉलेस्ट सिविल अवार्ड कौन सा सबसे छोटा? तमगाए खिदमत। फर्स्ट सेंसिस ऑफ इंडो पाक, दैट इज 1881 में हुई थी फर्स्ट सेंसिस ऑफ इंडो पाक। हाईएस्ट डैम इज मंगला डैम, नीचे लिखना भूल गया, ऊपर ही लिख दिया। हाईएस्ट डैम कौन सा है? मंगला डैम है।
और इसी के साथ आज की हमारी वीडियो होती है ख़त्म। उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरा चैनल पाक एजुकेशन सब्सक्राइब कर लिया होगा और घंटी का आइकन दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरी वीडियो सारी देखी, और जिस जिस बच्चे ने मेरी ये वीडियो सारी देखी होगी वो बच्चा इंशाल्लाह 149 लॉन्ग कोर्स की एकेडेमिक पोर्शन को क्लियर करेगा और उसमें पास हो जाएगा। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़। टेक केयर। स्टे ब्लेस्ड। सब्सक्राइब लाजमी कर देना। ओके बाय।